छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हर फ्लाइट में लगभग 65 मिनट की देरी देखी गई। बाहर की 76% उड़ानें बारिश के कारण प्रभावित हुई हैं। मुंबई में भारी बारिश जारी है। भारी बारिश का असर मुंबई के एयरपोर्ट पर भी दिखा, जहां 20 उड़ानें रद्द कर दी गई और 280 उड़ानों में देरी हुई। बुधवार रात 11:30 बजे तक मुंबई एयरपोर्ट पर 24 विमान फंसे रहे। काफी कोशिश के बाद 10:30 और 11:10 के बीच मात्र 5 विमान अपने गंतव्य के लिए उड़ान भर सके। मुंबई आने वाली कुछ उड़ानों को मौसम सही नहीं होने तक रोका गया है। फ्लाइटों के समय में फेरबदल होने की सूचना वक्त पर न मिलने पर लोगों ने एयरपोर्ट पर हंगामा भी किया। साथ ही लोगों ने एयरपोर्ट के कर्मचारियों से जमकर बहस भी की। भारी बारिश के कारण एयरपोर्ट का पूरा ऑपरेशन प्रभावित हुआ है, इसीलिए उसे दुरुस्त होने में कुछ वक्त लग सकता है। मुंबई एयरपोर्ट पर हर दिन तकरीबन 1000 अराइवल और डिपार्चर होते हैं। बारिश के कारण यहां लोगों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। बिगड़े हालात के मद्देनजर अब कई जगहों पर गुरुवार को स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। मुंबई, थाने और कोंकण में स्कूलों की छुट्टी का ऐलान किया गया है। वहीं महाराष्ट्र के अन्य हिस्सों में स्थानीय हालात को देखते हुए जिला कलेक्टर बारिश के लिए एहतियाती कदम उठा सकते हैं। मुंबई में तेज बारिश की चेतावनी देते हुए मौसम विभाग ने जरूरत पड़ने पर ही घर से लोगों को बाहर निकलने की सलाह दी है।